बबीता जी प्लीज पिक अप द कॉल। बबीता जी आप बहुत अच्छे हो, कृपया करके फोन को रिसीव कीजिए और बात कीजिए। बबीता जी आप बहुत अच्छे हो, कृपया करके फोन को रिसीव कीजिए और बात कीजिए। बबीता जी कोई आपको दिल से याद किया है, आप कहाँ पर हैं? कृपया करके फोन को रिसीव कीजिए। बबीता जी आप बहुत ही सुंदर हो, आप कहाँ पर हैं? कृपया करके फोन को रिसीव कीजिए और बात कीजिए। कोई आपको जरूरी काम से ही कॉल किया है, आप कहाँ पर हैं बबीता जी? जल्द से जल्द अपना फोन को रिसीव कीजिए और बात कीजिए। हेलो बबीता जी प्लीज पिक अप द कॉल।